الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك سيدي يا حبيب الله نهايت عزت و احترام شرف و مجد کے لائق صدات کرام آج کی عبادت و نور محفل تحریک عظمت و آل آل و اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ویا کی تنظیمی اجلاس ہے اور اس کو سیدہ کائنات طیبہ طاہرہ شہزادی کونین شہزادی رسول سیدہ فاطمہ زہرا پاک مبارک نسبت حاصل ہے محفل کی صدارت جانشین حضور امیر ملت مہر الملت قبلہ پیر سید مقبول حسین شاہ صاحب جماعتی آپ فرما رہے ہیں اور یہ میری آپ سب کی عظیم سعادت ہے کہ اس محفل میں حجت الاسلام شیر اہل سنت جانشین حضرت حافظ الحدیث قبلہ پیر سید محمد عرفان شاہ صاحب مشہدی قاظمی موسوی سبحان اللہ نام برکات و قدسیہ آپ جلوہ افروز ہیں آج کا یہ اجلاس اس کی جو غرض و غایت ہے پاکستان کے اندر گزشتہ سال یہ فتنہ ہمارے سامنے جب آیا جون کے ابتدا میں حالانکہ یہ واقعہ تو فروری میں کڑیاں والا کے اندر رونما ہوا تھا لیکن ویڈیو جب ہمارے سامنے آئی یہ جون کا پہلا ہفتہ تھا اور اس میں یہ بھاری اور مشکل سخت ترین الفاظ جو آل علم اور آل اسلام آل ایمان کے نزدیک ایک جسارت ہے بے ادبی ہے گستاخی ہے اور ایسے لفظ کہ جو اسلام کے 14 صدیوں کا جو لٹریچر ہے جو ٹیکسٹ ہے جو ہمارے پاس اس وقت اویلیبل کتب خانے ہیں جتنی کتابیں موجود ہیں کسی کتاب کے اندر یہ بات جو آج میں اس بہت ذمہ دار اور بڑے عظیم الشان اہل علم کے مجمع میں آج کہہ رہا ہوں یہ بات میں نے 14 جون کو کہی تھی گزشتہ سال دوبارہ کہنا چاہتا ہوں کہ پورے اسلام کے لٹریچر کے اندر اسلام کے ٹیکسٹ کے اندر وہ محدثین کا ہو وہ فقہا کا ہو وہ عامہ متکلمین کا ہو اللہ کی عزت کی قسم ہے اللہ کی کبریائی کی قسم ہے پورے اسلام کے لٹریچر کے اندر یہ لفظ کہ سجدہ کائنات رسول اللہ کی شہزادی خطا پر تھی جب مانگ رہی تھی خطا پر تھی غلطی ہو گئی یہ لفظ اور یہ لفظ مطالبہ اگر پورا ہو جاتا تو وہ مال حرام ہوتا معصیت ہو جاتی یہ تینوں الفاظ پورے اسلام کے ٹیکسٹ کے اندر نہیں ہے اللہ میں عالم ہونے کی حیثیت سے نہیں کہ میں بہت بڑا عالم ہوں خدا کی قسم ہم علمیت کی وجہ سے یہ بات نہیں کہہ رہے ہم نے یہ بات سنی ہے محدث اعظم پاکستان سے سنی ہم نے حضرت شیخ القرآن اللہ عبد المفقود ہزاری سے یہ بات سنی یہ بات ہم نے امام المناطق حضرت علامہ بلیاری سے سنی ہمارے اقادر نے ہمیں یہی تعلیم دی ہمارا مدرسہ ہمیں یہ بتاتا ہے ہماری مسجد ہمیں یہ بتاتی ہے ہمارا
अल्लाह की, हमारी सभी जुदा हुई, मदरसे जुदा हुए, मकतब जुदा हुए, खानकाहें जुदा हुई, सभी जुदा हुई और इसे हमने तकसीम की। इसके साथ मस्जिद के अंदर एक किताब आई, इमाम अहले सुन्नत इमाम حضرت امام احمد رضا خان فاضل و محدث بریلی کیا بات کتاب آئی حسام الحرمین آئے یہ عبارت غلط یہ لفظ غلط قابل گرفت اس لفظ سے کفر اس لفظ سے گستاخی تھا کیا بھائی لفظ ہی تھے لفظ ہی تھے آج کچھ لوگ کہتے ہیں ذرا سی بات ہے اور اس دن حضرت امیر ملت سینٹر کے اندر حضرت قبلہ حجت الاسلام نے اس بات کو بڑے زبردست انداز سے سمجھایا لینڈ لینڈ بدل جاتی ہے اور جس جگہ سے وہ کانٹا بدلتا ہے وہ جگہ بالکل ذرا سی ہوتی ہے جتنی ہوتی ہے اور آپ بھی یہ بات سمجھا سکتے ہیں لیکن میں خوش چین ہوں ابو الحقائق کا علامہ عبدالغفور ہزاروی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اس بات کو غلام غوث ہزاروی کو سمجھایا تھا بھٹو صاحب کے زمانے میں یہ سوشلزم کہا کہ یہ کوئی زیادہ بڑی بات نہیں ہے ذرا سی بات ذرا سی تبدیلی کتنی ذرا سی زمین کا خطا کا لفظ ہے کوئی اتنا بھاری نہیں ہے یہ سے کوئی اتنا کچھ نہیں ہوتا علامہ ہزاروی صاحب نے کہا ذرا ذرا کیا ان کا غلام غوث تو وضو کرے اور پورا وضو کرے صحیح وضو کرے اور جب پورا وضو کر لے تو ذرا وضو رہتا اب محسوسات بھی تین سال بعد آگے ہوتے ہیں بھائی ذرا سی تبدیلی ہوتی ہے وضو فاسد ہوتا ہے نماز قائم نہیں ہوتی امامت باقی نہیں رہتی مصلی چھوڑنا پڑتا ہے ناک پہ ہاتھ رکھ کے پیچھے جانا پڑتا ہے اور بندہ خدا سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ راشدہ صائمہ محبوب خدا کی لگتے جائیں گے میں نے ایک بات پڑھی اچھا یہ تقریر شروع ہو گئی ہے میں معذرت چاہتا ہوں وہ مجھے جو عنوان دیا گیا ہے تقریر انشاءاللہ علامہ نبیل افضل صاحب کے پاس کل کر لیں گے حضرت اعلیٰ قطب عالم آیت من آیات اللہ حضرت سیدنا پیر مہدی علی شاہ رضی اللہ تعالی اس ناپاک ڈاکٹر لاہوری نے جب یہ بہتان باندھا تو اس کتاب کو سامنے رکھا اس کتاب پہلا یہ جھوٹ بولا کہ یہ لفظ میرے نہیں ہے یہ پیر سیدنا مہدی علی شاہ آج بھی ہم پوری دنیا کے سامنے یہ چیلنج کرتے ہیں یہ اپنے لفظ اس کتاب سے نکال کے دکھا اور اس کتاب کا پہلا تاریخ کہانی کا کیا نام ہے آل و اصحاب یہ دو نام ہیں خدا کی عزت کی قسم دوبارہ کہہ رہا ہوں اس کتاب کا نام ہے تصفیہ شریف اس کتاب کی ستر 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 ایک ایک حرف عظمت آل و اصحاب رسول میں رکھتا ہے آپ کی اس تحریک کے ساتھ کی نہر علی شاہ کی تائید موجود میں دعوت دے رہا ہوں علماء کو علماء کو دعوت دے رہا ہوں آل و اصحاب یہ ہمارا پروگرام یہ ہماری تحریک یہ ہماری تحریک نہیں ہے اس تحریک کا پہلا محافظ ابو بکر صدیق سبحان اللہ بالکل پہلے تحریک ہی یہی ہے اس لیے کہ عقیدہ اہل سنت کے پہلے ترجمان کا نام ابو بکر صدیق کیا بات ہے بات کو سمجھیں آپ اس لیے کہ کشور صداقت کے تاجدار
क्यों सुना है और तुम और यार तुम्हारी शक्ल क्या है, तुम्हारी सूरत क्या है, इल्म के दो लफ्जों में आ गया और तुम कपड़ों से बाहर हो गए हो, वो बादगाह है। कल हजूर किबला शाह जी मैंने हयातुल हरवान को देखा, अल्लामा दमीरी 700 साल पुराना मौलवी है और ऐसा आलम दीन जिस पर आप फख्र कर सकते हैं। इस एतबार से आज दुनिया कहती है कि साइंस और टेक्नोलॉजी में और हमने बहुत कहीं समुद्रों की गहराइयों को नाप लिया और जानवरों पर रिसर्च की। 700 साल पहले तमाम भूषो पयूर परिंदे उड़ने वाले चलने वाले चार पाए खुटों में रहने वाले हर जानवर के ऊपर जिसने तहकीक करके बताई वो दबीरी है। और कहेंगे तो जो जानवरों का एक्सपर्ट हुआ वो मुहद्दिस भी है, वो मुफस्सिर भी है और अहले इल्म ने उसको बतौर हवाला हर किताब में रख दिया। उन्होंने पता क्या लिखा है, अल बुराक के तहत बुराक, उन्होंने कहा कयामत वाले दिन ये हजूर की शान होगी, सरकार की शान होगी, सारे नबी अपनी सवारियों पर होंगे, इमामुल अंबिया बुराक पर होंगे, हुजूर बुराक पर होंगे, हर नबी अपनी अपनी सवारी पर होगा लेकिन हुजूर बुराक पर होंगे। हुजूर से पूछा गया या रसूलल्लाह तो फिर आपकी सवारी पर कौन होगा, जो आपकी सवारी है दुनिया की उससे कौन होगा। सरकार ने फरमाया मेरी सवारी पे मेरी बेटी फातिमा में शायद
बातें करना चाहते हैं ये नसीब से। Today's Gokiblam Mufti Sahib requested me to say a few words at today's function. Again, after coming today and seeing these beautiful Sadati Ground, I have concluded that my words in their entirety are not worth even the dust of the sandals of these kings. So I'm not referring to normal or common people here, I'm referring to Sadati Ground, the blood of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, and especially this king right here. I have the honor, since I was a young child, to read Jumma behind Shah Sahib. Thank you.
कोई कहता है कि हमने तुम्हें मीना
हमें देखा, कोई कहता कि तुम मेरे साथ मुज़दलिफा में थे, कोई कहता कि तुम मेरे साथ जमरात में थे, कोई कहता मदीना मुनव्वरा में हम साथ थे। वो परेशान हो गया जब रात को सोया, तो रात ख्वाब में हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुआ, तो सरकार ने फरमाया कि ऐ बंदे, तुमने मेरी औलाद के लिए ये कुर्बानी दी और मोहब्बत का ये इजहार किया, इसकी सिले में अल्लाह ने आसमान के एक फरिश्ते को तेरी सूरत में उसकी तशकील करके क़यामत तक हर साल वो तेरी तरफ से हज करेगा, हर साल। तो ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम की आल औलाद से आज मोहब्बत करने का ये सिला है, और वो भी लिख रहा है मुफ्तियों का मुफ्ती, फकीहों का फकीह। लिहाजा कोई जितना भी मुफ्ती हो, फकीह हो, जो हुजूर की आल का आदर ना करे, ऐसे मुफ्ती को और ऐसी मुफ्ती की फतवे को हम जूतों की ठोकर से मारते हैं। ना उसकी वैल्यू है, ना उसी किसी कलाम की, ना उसकी स्पीच को कोई वैल्यू है, लेकिन जो मुफ्ती जिस अल्लामा मुफ्ती फजल तुम सुबानी है, जिस तरह इनकी वालिद माजिद है, जिन्होंने आज इस सेंटर को भी लिया, और इस सेंटर की जो बाकायदा इफ्तिताही तकरीब है वो सैयदा ज़हरा पाक के नाम से कर रहे हैं। अल्लाह ताला क़िबला मुफ्ती साहब का साया दराज फरमाए, और इन सादात इकराम के फैजान से हम सबको फैजाब होने की तौफीक अता फरमाए। वास्तु दावान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। क्या बात, बहुत शुक्रिया आलम साहब। अब मैं दावत पेश करता हूँ अल-क़ादरिया शरीफ की बानी, जो दो साल हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये बिल्डिंग खरीदी गई और इस पर वर्क हो रहा है, और अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी सआदत है कि हमारी तहरीक का जो पहला ये कन्वेंशन है ये अल-क़ादरिया शरीफ से ग्रेटर मैनचेस्टर से अल्हम्दुलिल्लाह इसका आगाज हुआ। तो मैं मुफ्ती इब्न मुफ्ती मुफ्ती फजल अकरम सुबहानी साहब को माइक पर दावत पेश करता हूँ कि वो क़िबला शाह साहब को माइक पर दावत भी पेश करें, और भरपूर नारे के साथ मुफ्ती साहब का इस्तकबाल कीजिए। बड़ी मेहनत कर रहे हैं, बड़ी इनकी कोशिश है, काविश है, और इंशाल्लाह ताला ये ग्रेटर मैनचेस्टर के अंदर मैं समझता हूँ कि हम बहुत बड़ा काम कर सकते हैं, और मुफ्ती साहब के तमाम के साथ इंशाल्लाह। नारे तकबीर, नारे इस्लाम, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे मौसिया, और मैं अहले सुन्नत। احمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. صدق الله مولانا العظيم. الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. صلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. أما بعد، بلا توحيد آپ یقین مانیے کہ میرے دامن میں ایسے زمزم سے دلے ہوئے گلابوں کے پھولوں سے خوشبودار اور ہر قسم کے پھول سے رنگے ہوئے الفاظ نہیں ہیں کہ میں آپ سب تمام عزت معاب اور عالی وقار علماء کرام، مشائخ اعظام، سادات کرام، آپ سب کے سامنے میں حدیث تبریک کے لیے اور خوش آمدید کے لیے پیش کر سکوں۔ خاص بالخاص یہ میں سمجھتا ہوں کہ ادھر یہ جو حضرت سید مخدوم پاک کے ذکر کا پروگرام ہے، اس کا جو تاج ہے اور اس کا جو عمامہ ہے اور جو عزت ہے وہ حضرت حجت پر اسلام پیر سید عرفان شاہ صاحب مشہدی دامت برکات العالیہ کے سر پہ ہے کہ آپ نے اس بارے میں حکم بھی فرمایا، ارشاد بھی فرمایا، اور بالخصوص میرے لیے بہت باعث عزت بلکہ پورے اہل سنت کے لیے یہ خادمات اولیاء ہیں اور خادمات سادات و مخدومین ہیں حضرت علامہ پیر سید منور حسین شاہ صاحب جماعت مرتضی اللہ علیہ کہ آپ سرپرستی فرما رہے، اور یہ تحریک کے بارے میں ایک ہی جملہ ہے، وہ جو نعرے لگائے تھے نا علامہ صاحب نے، انہوں نے نعروں میں عقیدہ پڑھایا تھا، اور تحریک کے بارے میں ایک ہی جملہ ہے کہ یہ جو تحریک کا نام ہے
عظيم الشعر المفسر جو حضرت علامہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایات لیتے ہیں, آپ نے ارشاد فرمایا تفسیر کبیر میں کہ یہ جو انا اعطینا الکوثر ہے, کوثر سے مراد ذات سیدہ مخدوم کائنات حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا وسلام علیہا ہے, کہ آپ کے نور سے رب نے پورے کائنات کے اندر گلستان سعادت سجایا ہے, آپ کے نور سے لنگر حسنین کریمین سے, آپ کے نور سے لنگر شریف بغداد ہے, آپ کے نور سے لنگر حضرت امیر ملت ہے, آپ کے نور سے یہ تمام خاندانیں ہیں. میں آپ یتیم والے حضرت شاہ صاحب ہمارے بزرگ بھی ہے, بڑے بھائی بھی ہے, بہت مشفق و مہربان بھی ہے, اور جس طرح علامہ نے کہا تھا کہ محفل یار میں آپ بلیشور کی طرح نرم ہے, اور مومن کے اندر جو حق کے لیے آواز کی بلندی کے لیے آپ کے اندر جو عظمت ہے, پھر آپ فولاد کے دیواروں کی طرح بلکہ فولاد کے لیے آپ باری ہیں, تو آپ کی شخصیت اہل سنت کے لیے بالیقین ایک تحفہ حضرت حافظ الحدیث ہے, تحفہ حضور سیدنا محدث اعظم ہے, اور ہمارے سلف صالحین کی نشانی ہے آپ کی تشریف آوری, اور ادھر بیٹھنا یہ ہمارے لیے کوئی خطاب کی جگہ ہی نہیں, خطاب آپ کا ہے, تقریر آپ کا ہے, دلائل اور صدر جو کچھ ہے وہ آپ کے ہیں, لیکن اتنا میں بتانا چاہتا ہوں کہ علم کے لحاظ سے محدث اعظم پاکستان کی نشانی ہے, اور روحانیت کی لحاظ سے بغداد شریف شاہ بغداد کی نشانی ہے, تو ہمارے لیے یہ دلائل کافی ہیں. دروازوں میں ادھر ادھر جو احباب باتیں کر رہے ہیں, دروازوں کی باتیں نہیں ہیں, جنہوں نے اتحاد کرنا ہوتا ہے وہ اس طرح باتیں نہیں کرتے, اتحاد کے لیے یہ ہے, یہ ہمارا اتحاد ہے, اتحاد میں سنت دیکھنا ہے تو ادب والوں کا اتحاد ہوتا وہ یہ ہے, بے ادبوں کے ساتھ کوئی اتحاد نہیں ہے, بے ادبوں کے ساتھ اہل سنت ادب ہے, اہل سنت تعظیم ہے, اہل سنت جو ہے اس پہ میں حضرت علامہ ایک آخری جملہ عرض کرتا ہوں, تحفہ پیش کر کے آپ کی خدمت میں, حضرت علامہ محی الدین ابن عربی الاندلسی نے یہ ارشاد فرمایا کہ اگر آپ حضرت امام موسیٰ کاظم, حضرت امام جعفر صادق, آپ حضرت امام محمد الباقر, آپ حضرت امام زین العابدین اور حسنین کریمین کو نکالیں گے, آپ کے پاس نہ کوئی محدث بچے گا, نہ آپ کے پاس مفسر بچے گا, نہ آپ کے پاس کوئی فقیہ بچے گا, نہ آپ کے پاس کوئی اصولی بچے گا, نہ محدث اور فلسفے والے بچیں گے, اور نہ سائنس اور بولی سینا اور ابن حیثم والے بچیں گے, اگر سب نور ہے جہاں میں تو اس خان باد ساری تشریف پر ماہ, یہی اتحاد ہے, یہی قیادت ہے, یہی اصول ہے, اور اس دور میں جس نے سادات کرام کے ساتھ رشتہ چھوڑ دیا, اس کے بارے میں جو اہل سنت کا حکم ہے وہ بھی آپ ہی بیان فرمائیں گے, وما علینا الا البلاغ المبین. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, حضور حجت الاسلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم, رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله حكمه ولا ناقض لقضائه, والصلاة والسلام على سيد انبيائه وسند اوليائه واحبابه المعارضين لاعدائه, اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العلي العظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم المعصومين. اللہ تعالی
جل جلاله وعم نواله وعظم شانه وتم برهانه کی حمد و ثنا. حضور قائد المرسلین سید النبیین سید العالمین امام الاولین والآخرین جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارکہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام ہدیہ کرنے کے بعد، معزز حاضرین، سامعین، اہل اسلام، اہل سنت و جماعت، عاشقان مصطفیٰ، محبان اولیاء، تحریک عظمت آل و اصحاب رسول یو کے زیر انتظام القادریہ اسلامک سینٹر اولڈم میں القادریہ مرکز کے بانی حضرت العلام مولانا علامہ مفتی فضل قیوم صاحب سبحانی مدظ اللہ، ان کے زیر انتظام یہ وقی کنونشن منعقد ہے. آپ حضرات مناقب محامد اور نعت و مدح شریف، تلاوت کلام پاک، علماء کرام، قائدین تحریک عظمت آل و صحاب رسول کے پیغامات بہت ہی قیمتی وقی آپ نے سماعت کیے ہیں. مختصر وقت میں مجھے حکم ہے، میں بھی انشاءاللہ کچھ عرض کروں گا. تحریک عظمت آل و اصحاب رسول کی یو کے کی تنظیم الحمدللہ امیر ملت سینٹر برمنگھم میں ابھی اسی ہفتے میں حلف برداری کی تقریب ہوئی، اور حضرت علامہ سید اشتیاق حسین شاہ صاحب گیلانی لندن سٹی سے وہ اس تنظیم کے صدر اور علامہ پیر سید سلطان شاہ صاحب کاظمی لیسٹر سے اس کے نائب صدر ہیں، حضرت علامہ محمد نبیل افضل قادری کوئنٹری سے یو کے کی تنظیم کے ناظم اعلیٰ ہیں، جنرل سیکرٹری، اور حضرت علامہ حافظ محمد عقیل القادری اس کے جوائنٹ سیکرٹری ہیں، حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ برکاتہ مصعب چشتی ابھی جن کا پرجوش مدلل خطاب آپ نے سماعت کیا، وہ اس کے چیف آرگنائزر ہیں، اور پیر سید صاحبزادہ دلیر شاہ صاحب بخاری اس کے ناظم اطلاعات ہیں، یعنی سیکٹری انفارمیشن جس کو کہتے ہیں، حضرت صاحبزادہ علامہ پیر سید محمد فاروق شاہ صاحب سیالوی وہ سیکٹری مالیات ہیں، فنانس سیکٹری ہیں اس جماعت کے، اور اس کا ایک مستقل شعبہ ہے، شعبہ تحقیق، جس کی نہایت ضرورت ہے. تو اس کے چیئرمین حضرت علامہ استاد العلماء مولانا صاحبزادہ مفتی فضل قیوم صاحب سبحانی، اور ان کے ساتھ حضرت علامہ صاحبزادہ مفتی ولی رضا صاحب
जो हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद इशफाक साहब रिज़वी के साहबजादे और हज़रत अल्लामा सैयद सुल्तान शाह साहब मशहदी जो ब्रेडफोर्ड से हैं वो इस शोबे में इनके साथ। और जो इसका शोबा इंटरनेट का और आईटी का सोशल मीडिया का उसके सरबरा मोहतरम अजीज़ुल कदर जनाब मोहम्मद शहजाद कादरी हैं और उनके साथ छः हजरात और एक पूरी टीम है जो इनके साथ अरकान हैं जो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस शोबे पर काम करेंगे। इसी तरह इनके साथ तबलीग का भी शोबा है और पूरे मुल्क से उसकी यूके से नुमाइंदगी इसके अंदर मौजूद है। सादात किराम की सुप्रीम काउंसिल मौजूद है, सुप्रीम काउंसिल के चेयरमैन अजीज पीर तरीकत साहबजादा मोहम्मद रियाज अहमद साहब असलमी मुद्दजिल हुए हैं। इस जमात के यूके के सरपरस्त आला हजरत अहसनुल उलमा सैयद अहसन मियाँ साहब हैं, कचोचा शरीफ सरकार कलां के पोते, वो यहाँ पे इसके सरपरस्त आला है। ये सब काम अल्हम्दुलिल्लाह दो कन्वेंशन मुनक्किद हुए हैं। सादात किराम की एक बहुत बड़ी मीटिंग इससे पहले हुई है ईद के बाद ब्रेडफोर्ड में। इस काम को मुनज़म किया गया है अल्हम्दुलिल्लाह, उलमाए किराम बड़ी तादाद में, उलमाए अहले सुन्नत जिनकी फिक्री इल्मी क़यादत इस जमात को अल्हम्दुलिल्लाह मुयस्सर है। और सादात किराम कसीर तादाद में इब्तिदा से ही इस तहरीक की बुनियाद भी हैं और इसकी पहचान भी, ख़ास तौर पर जानशीन अमीर मिल्लत मेहरुल मिल्लत हज़रत अल्लामा अलहाज अलहाफिज अलकारी पीर सैयद मुनव्वर हुसैन शाह साहब जमाती आस्ताना आलिया अलीपुर सैदा शरीफ ज़िला नारोवाल जानशीन हज़रत अमीर मिल्लत। पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में हज़रत ने इस तंजीम की सरपरस्ती फरमाई। जहाँ तक अहसनुल उलमा हज़रत अहसन मियाँ साहब का ताल्लुक़ है जो अहले सुन्नत व जमात की तंजीमी तहरीकी तारीख को जानते हैं, उनको पता है कि अहले सुन्नत व जमात की मुलगीर जो तंजीम है सबसे पहले 1925 में, जबकि आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिदे दीन व मिल्लत मौलाना शाह अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह ताला अलैह को दुनिया से पर्दा किए हुए सिर्फ 4 साल हुए थे, यानी आपका विसाल हुआ 1921 में, और 1925 की ये बात कर रहा हूँ मैं। 1925 में काबल से ले करके तो नेपाल के बॉर्डर तक ये पूरा हिंदुस्तान था, और इतने इलाके में मुत्तहिदा हिंदुस्तान में जिसमें बांग्लादेश भी शामिल है, पाकिस्तान भी शामिल था, इंडिया जो अब है ये भी कश्मीर हो गलगित और लद्दाख तक ये पूरा एरिया जो है मुत्तहिदा क़यादत जो अहले सुन्नत व जमात की पहली मुल्कगीर तहरीक की थी, उसके सदर हज़रत अमीर मिल्लत मुहद्दिस अलीपुरी पीर सैयद जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह रहमतुल वासिया।
और उसके पहले नाज़िम आला सदरुल अफाजिल बदरुल अमासिल अल्लामा सैयद मोहम्मद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे आली हजरत अमीर मिल्लत, नारे हुजूर अमीर मिल्लत, जिंदाबाद। और उस वक्त बड़े बड़े शहर हिंदुस्तान के, दिल्ली भी, लाहौर भी और बम्बई भी, लखनऊ भी, बड़ी बड़ी तहजीबें आप जानते हैं। आज 2021 है तो 1925 से अगर आप लें तो ये पूरे 100 साल की तारीख है। हज़रत जानशीन अमीर मिल्लत इस तंजीम के अंदर मौजूद हैं और 1925 में जिन लोगों ने इन दोनों बुज़ुर्गों सैयदों का ऐलान किया ना कि वो सदर नाज़िमाला हैं, फैसले का ऐलान करने वाले, वो हज़रत आसमुल उलमास जो हमारे सरपरस्त आला हैं, इनके बुज़ुर्ग हैं सैयद मोहम्मद मुहद्दिस कुतुबशी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने ये ऐलान फरमाया था। ये लिखी पड़ी बात है, एक नहीं 100 किताबें मैं आपको दिखा सकता हूँ। खुतबात ऑल इंडिया बनारस कॉन्फ्रेंस भी देख लें और उससे पहले हजरत का मुरादाबाद से जो अखबार निकलता है रज़ाए मुस्तफ़ा बरेली शरीफ से निकलता है, उसकी सारी फाइलें इस पर गवाह हैं कि तमाम उलमा जिनमें हजरत आला हजरत अज़ीमुल बरकत के साहबजादगान भी मौजूद थे, मुहद्दिसीन सारे मौजूद थे, बड़े बड़े नाम आज जिनके हम पैरवी करते हैं और जिनको मानते हैं, ये सब मौजूद थे। इन सब ने मुत्तफ़िका तौर पर हजरत अमीर मिल्लत को पूरे हिंदुस्तान मुत्तहिदा हिंदुस्तान का अमीर, और अमीर मिल्लत आपका इसमें गिरामी इसीलिए है कि पूरी मिल्लत ने उन पर इत्तेफाक किया। आज अजीब दौर है, लोग बातें करते हैं तो करनी चाहिए आखिर उनकी जबानें, अब के किसी को पाबंदी नहीं लगा सकते ना लगाना चाहते हैं, बात करें खुश रहें। बात यह है कि 100 साल से ये तहरीक है, उसी दौर में जो भी मसाइल पेश आए, ये मसले ऐसे नहीं हैं कि जो कोई दौर ऐसा भी रहा हो जो बेमसला हो, बेमसला कभी दौर रहा ही नहीं। आजकल कुछ बच्चे हमारे, कुछ नौजवान, कुछ बुज़ुर्ग इस बात पर घबरा जाते हैं, ऐसा क्यों हुआ है, ऐसा क्यों हुआ है, तो मैं कहता हूँ खुदा के बंदे कभी ऐसा नहीं भी हुआ। ये क्या बात आप सोचते हैं ऐसा क्यों हुआ, स्मूदली चलता काम, कोई बेखटके काम होता रहता, भाई बेखटके होता तो दुनिया बनती ही ना। ये दारुल मिहन है, ये मेहनतों की जगह है, मुशक्कतों की, मुसीबतों का घर है। आपको पता नहीं है ये दारुल अमल भी है, दारुल मिहन भी है। आप समझते हैं कि हम आजमाए ना जाएं, ये कैसे होगा? कुरान मुकद्दस का फैसला है, अलफ अलिफ लाम मीम अहसिब अन्नास अन युद्रकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तकून। अलिफ लाम मीम, क्या लोग ये समझते हैं कि वो छोड़ दिए जाएंगे सिर्फ इस बात पर कि वो कह दें कि हम ईमान लाए, तो हम उनको कह के ठीक है अब आपके लिए कोई मसला नहीं। वह हम ला युफ्तनून, और वो आजमाए ना जाएं, मुब्तला ना किए जाएं, ये समझते हैं लोग ना। वलकद फतन्नल्लज़ीना
من قبلهم تم سے پہلوں کو بھی مبتلا کیا گیا اور تمہیں بھی مبتلا کیا جائے گا. کیوں؟ اس واسطے کہ فلا یعلمن اللہ الذین صدقوا ولا یعلمن القاذبین. جھوٹ اور سچ کا ندا ہو جائے کھل کے سامنے ہر بات. اور جب تک ٹکر نہیں ہوتی سچ اور جھوٹ کی پہچان باتیں. تو قرآن کا اعلان. اب جو یہ سمجھتا ہے کہ مسئلہ نہیں ہونا چاہیے تو وہ خود گمان کرے کہ کس کو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے. احاسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا. نہ تکلیف ہوتی تو اچھا تھا. سب سے اسدی دندی سب نو مل دے کسے نال بھی منہ مادرا خراب نہ ہوں. ایسے نہیں ہوتا. ہاں ہوتا نہیں. یہی ہے, یہ فیصلہ ہے, قرآن کا فیصلہ ہے. یہ تو ہوگا. اچھا اختلاف ہو گیا, اختلاف ہو گیا, اختلاف ہو گیا. میں نے کہا تم سمجھتے ہو کہ اختلاف خود ہی ہو جاتا ہے. اس کا مطلب ہے آپ کو یہ بھی پتہ نہیں کہ اختلاف جو ہے اس کی حقیقت کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لو شاء ربک, اگر تیرا رب چاہتا نا تو دنیا میں کفر ہوتا ہی نہیں. نہ ہوتا کفر کو اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہو گیا. اللہ نہ چاہے تو کفر نہیں ہو سکتا. سنو لو شاء ربک, لو شاء اللہ, اگر اللہ چاہے چاہتا تو تم سب کو ہدایت پر اکٹھا کر دیتا. وہ قادر ہے اس بات. لا ہداکم اجمعین, ایک بھی دنیا میں گمراہ نہ ہوتا, سب کو ہدایت پر جمع کرتا. کچھ سمجھ آئی آپ؟ لوگ اتنے اتنے بڑے مفکر بننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یار یہ کیا ہے اختلاف ہو جاتا ہے. تو ہوتا ہے نا, کیونکہ رب نے بنایا یہ لوگوں کو ایسا. اللہ فرماتا ہے لا یزالون مختلفین الا من رحم ربک. رب کا جس پر خاص فضل ہوتا ہے وہ اختلاف سے بچ سکتا ہے, ورنہ تم ہمیشہ اختلاف کرتے رہو گے. کیوں کیوں کرو گے؟ وَلِذَٰلِكَ خَلَقَهُمْ, کیونکہ اس نے تمہیں پہلے ہی ایسا کیا ہے, تمہاری جبلت میں اختلاف ہے. وَلِذَٰلِكَ خَلَقَهُمْ, اس نے تمہیں بنایا ایسا کہ تم اختلاف کرو گے. آپ گھبرا جاتے ہو, یہ ہمارے مسئلے میں نہیں, یہ مسئلے حل ہو جائیں گے انشاءاللہ. آپ پریشان نہ ہو. اتنے سادات کرام, علماء کرام, اہل سنت و جماعت جیسی جماعت جس کے پاس ہو, تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. آپ اپنی ڈیوٹی پر رہیں, اپنا ایمان قائم رکھے مضبوطی سے, تو باقی کھیل پہ دیکھو. گھبرانے کی کیا ضرورت ہے نا؟ آپ جمے رہو, افواہوں پر کان نہ رکھو. اس وجہ یہ ہے کہ ان بیڑوں کو پریشانی کی ضرورت ہوتی ہے جن کا سائی کوئی نہ ہو. تو ہے نا, ریوڈ ہوں گے تو بیڑیے تو آئیں گے, بھیڑیے آئیں گے. کیوں؟ ریوڑ ہوں گے تو آئیں گے. سبحان اللہ. مہم جو آپ کو شکار کرنے کی کوشش کریں گے. ہاں لیکن سائی ہے اترے گا تو ٹھیک ہے. سبحان اللہ. آپ پریشان نہ ہوں.
मैं पूरी दुनिया में बसने वाले अहले सुन्नत व जमात को ये पैगाम देता हूँ कि कोई दिल पे लेने की इस बात को दिल पे लेने की जरूरत नहीं। सुहा इस बात को कि इख्तलाफ हुआ क्यों, इसको दिल पर ना ले, ये होना था, ये फितरी है। अच्छा अब आप पूछेंगे अच्छा इख्तलाफ क्यों फितरी है जी, ये क्या बात हुई? मैंने कहा पूरी आयत सुन लो समझ जाओगे। तम्मत कलिमत रब्बी का, जब तुम्हें पहले ही ऐसे हुए हो और उसने किया ऐसे है जी, फितरत अल्लाह अल्लज़ी फतर अन्नास अलैहा ला तब्दील लिखल्किल्ला, है ही ऐसा तो होगा। ए मसला भी और हर मसले में घबराया ना करो, बीवी भी उलझ जाती है, कभी बच्चा उलझ जाता है तो आप सर पकड़ पर बैठ जाते हो, इतनी गोलियां खा जाते हो, तभी ना खाया करो, पकड़े रहो अपने रब पे ईमान रखो। थोड़ी थोड़ी बात पर घबरा जाते हो, और जिन्होंने सीने सच आउंदी पई अली दे पुत्र नहीं घबराए तो सच्चा शाह जी आपको गाली दे रहे हैं, हम बड़े परेशान हैं। मैंने कहा गाली मुझे दे रहे हैं, आप परेशान हैं? क्यों परेशान हैं? कहते हैं परेशानी की बात है ना, गालियां दे रहे हैं लोग। मैंने कहा हर शख्स की एक हिस्ट्री होती है, हमसे कहते हैं हमारी भी एक हिस्ट्री है, ठीक है, उसमें गालियां वाला खाना भी बहुत बड़ा है और बड़ा पुराना है। क्या बात है, ठीक है, ये एक लिहाज से अभी छोटा है, क्या बात, इससे भी बड़ा इज्जतों का, उससे भी बड़ा सर उतरने का, और उससे भी आगे सर नेज़े पर चढ़ने का। और मैं तकरीर नहीं कर रहा, मैं कसम उठाकर आपको कहता हूं कि वो सैयद की नस्ल ही नहीं कि जो हक के लिए सच फेंक से घबराता हो वो सैयद है। कोई इस बात पर आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ये हमारे लिए कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, पर एक काह की बराबर भी हैसियत नहीं रखती ये बातें। लोग फोन कर करके मुझे पूछते हैं जी, मैं कहता हूं ये छोड़ो ये बात, आप अपनी खबर लो कि आप ठीक जगह पर हो, अपने अकीदे पर हो, अपने दिल में ईमान बिल्लाह, ईमान बिल रसूल, ईमान बिल रसूल, ईमान बिल कुतुब, ईमान बिल यौमिल आखिरा बाअसबाद अल मौत, सब ठीक है? कहते ठीक है। मैं कहा आप ठीक हैं तो हम ठीक हैं, इस्तकामत के साथ आप इस पर डटे रहो, हम ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। क्यों? इसलिए कि ये मिशन है और इस मिशन पर ये मरहले इससे भी सख्त आते हैं, चंद फुट के फासले से दुश्मनों ने बीसियों मरतबा हर किस्म का निशाना हमें बनाया, बिल्कुल यूं, और अल्लाह के फजल व करम से आपके सामने, और क्या कहूं, बात यह है दोस्तों
कि हम हैं अहले सुन्नत व जमात। अहले सुन्ना वल जमा अगर अरबी में कहो तो, उर्दू में अहले सुन्नत व जमात, अहले सुन्नत व जमात। फारसी में भी ऐसे ही होगा, अहले सुन्नत व जमात। अरबी में हो तो अहले सुन्ना वल जमा। ठीक है, ये हमें अजीज है, बेशक ये हमें अजीज है और अपनी जान से भी अजीज। ठीक है, और खुद से नहीं बना लिया ये हमने, बाकायदा सदियों से ये हमारी तारीख है, हम इससे वाबस्ता है। मैं आपको 100 साल की तारीख तो अभी बता दी ना आप, बेशक सरपरस्त उसको बनाया जो हमेशे से सरपरस्त हैं। उसका दादा वो है कि जिसके लिए आला हजरत फाज़िल बरेलवी भी सरू कद खड़े होकर हाथ ऐसे जोड़ते थे उनके सामने। हाँ, जिसको नहीं पता वो जाकर देख ले, हजरत सैयद अली हुसैन अशरफी रहमतुल्लाह अलैह की मैं तारीख अर्ज कर रहा हूँ। ऐसी हस्तियाँ भी, और उनके साहबजादगान भी मौजूद थे, सदुल फाजिल भी मौजूद थे, सदुल शरिया भी मौजूद थे, बल्कि क्या गिनूं मैं। उस वक़्त तो सैकड़े ऐसे लोग थे कि आज जिनके दम कदम से ये माहौल है, तो सबके जब सरबरा थे उनके हकीकी वारिस और उनकी औलाद ये सामने बैठी हुई आप। और ये जिस सेंटर में आए ना हम, और सैयद भी सारे अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखे किस तरह तशरीफ़ फरमाएं, उलमा भी तशरीफ लाएं, तो मुफ्ती फजले कयूम सुबहानी जो है मुद्दज़िल्लहु, ये देरीना हमारे साथी हैं। आपको पता है हमने अहले सुन्नत व जमात की तहकीक और तंजीम और तहरीक जो है जो भी मौका मिला हमने इकट्ठे उस पर अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत व जमात का पैगाम दावत आगे पहुँचाई, तहकीक भी, और उस पर जो कुछ सवाल आया उसको भी हम पेश करते हैं। देरी ना साथी हैं, लेकिन आप इनको भी पूरा नहीं जानते। इनके लिए लफ्ज बोले बोला अजीज़म शहजादा मन कादरी ने, वो मुफ्ती इब्ने मुफ्ती हैं। नहीं, मेरे मुफ्ती इब्ने मुफ्ती नहीं, इब्ने मुफ्ती फिर कहो। वाह, इसलिए कि इनके जो दादा है ना, वाह, वो मुफ्ती आजम सराज थे। पूरे पाकिस्तान में उनका ताल्लुक है, उस्तादुल असातिज़ा मुफ्ती आजम हजरत मुफ्ती शाइस्ता गुल रहमतुल्लाह ताला अलैह, और अकाबिर उलमा। हत्ता कि मैं ये कहूँ कि सराज में जो बड़े बड़े फजला दूसरे मसालिक के हैं वो भी इस बात पर फख्र करते हैं कि हमने फिक्र तफसीर हजरत मौलाना मर्दान वाले हजरत मुफ्ती आजम से पढ़ी। उनकी किताबों में लिखा है, उनके ये पोते हैं, पूरे खानदान में अगर गिने तो सैकड़ों उलमाए किराम इस वक्त तक हजरत के खानदान में हैं ही। शोबे तहकीक का सरबरा हमने यूनी के खानापुरी की है, खानापुरी हमने की ही नहीं। होता है ना भाई खाना पूरी करो जी, भाई फॉर्म भरना है तो कुछ ना कुछ लिखना पड़ता ना। ये अल्लामा बरकातमंद जैसे तकरीर कर रहा है ना, तो आपको तो पता है ना कि अल्लामा बरकातमंद है यहाँ पे, आप इनको जानते हैं, आपको पता है कि इनके वालिद क्या थे। ये अभी भी जिस मकाम पर बोले हैं ना, वो इनके जज्बे और जोश को वही जानते हैं जिन्होंने अल्लामा मोहम्मद यूसुफ चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की तकरीरें सुनी, और तकरीरों से भी ज्यादा उनकी जिद्दोजहद के देखा हो। जुर्मों से नहीं, जब भी वक्त आया मर्द मैदान भी थे, मैदान में उतरते, सिर्फ तकरीर नहीं की। हाँ, और बड़े बड़े लोगों को, डिंगे लोगों को डिंग भी निकाला उन्होंने, ऐसे आलमी दीन थे उनके साहबजादे। बात यह है कि ये टीम अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, बेहतरीन है, एक हिस्ट्री रखती है, एक तारीख रखती है। और मैं ये हिस्ट्री क्यों पेश कर रहा हूं कि बाज़ लोग ज्यादा हसास हो गए, और हसासियत ज्यादा बढ़ जाए ना तो
तो फोबिया हो जाता है, फोबिया। तो बाज़ लोग फोबिया का शिकार है कि नहीं जाहिर में तो कोई बात नहीं, अंदर से गहराई में। मैंने कहा इतनी गहराई में पाताल में उतरने की आपको इजाजत नहीं है, क्यों इतनी गहराई में जाते हो जबकि आपकी अपनी गहराई इतनी है नहीं, आप किस तकल्लुफ में पड़े हो, ये ना करो। अल्हम्दुलिल्लाह, कहां है दुश्मनान दीन, नाकों से चने चाबे के नाकों पर है कब्जा, जा बजा सरदार अहमद। हजरत मुहद्दिस आज़म अल्लामा अबुल फजल मोहम्मद सरदार अहमद कादरी रिज़वी रहमतुल्लाह तआला अलैह, आपके फज़्ल व बरकात शामिल हाल हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और कोई नाका भी खाली नहीं मिलेगा आपको इंशाल्लाह, चेक करेंगे। और मैं आपसे ये कहता हूँ कि अहले सुन्नत व जमात, अहले सुन्ना व जमा, हनफी मातरीदी, अल्हम्दुलिल्लाह ये फिक्र है सदियों से, हम कुछ नई बात नहीं कह, मैं शुरू से आपसे कहता हूँ, आज से 23 साल पहले भी आया हूँ तो यही कहता हूँ, अपने नए इल्म कलाम ईजाद न करो, हमारे उसूल व फुरूत तय हैं अल्हम्दुलिल्लाह और तयशुदा हैं। कोई भी सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान के बारे में या आले बैत अतहार अल-बाउलारे मजमाइन के बारे में आपको नया इल्म कलाम लिखने की जरूरत नहीं है, लिखा हुआ है हर चीज, आपको सिर्फ मानना है और आप माने होंगे वो सिर्फ कायम रहना है। मैं अहले सुन्नत को कब से कह रहा हूं कि कोई आदमी आकर आपको कहता है कि वो जो कब्ज़ आ रहा है ना वो आपका कान काट के ले गया, तो आप दौड़ पड़ते हो उसके पास है कान मेरा, निकाब कब्ज़ करीब है कि कान करीब है, पहले हाथ लगा के देख वो कट गया है या साथ ही है अभी तक, तो कान पहले चेक कर लो, कब्ज़े के पीछे भागते हो, कान चेक करो, कान करीब है ना, तो कान पे हाथ लगाओ साथ है। कहता जी कान तो चेक करना था, बंदा बड़ा मोतबर है जो कह रहा है। हजार मरतबा कहते हैं कि खुदा के बंदे ये हकायक हैं सामने हैं, डटे रहो जमे रहो। अब ये जो सोशल मीडिया है ना, ये तो जनाब कहते हैं बंदा बड़ा मोतबर है, मैंने कहा जितना भी मोतबर है कान चेक करो अपना, कभी के पीछे भाग रहे हो ना। ये कुरान हदीस के हुक्म के खिलाफ है इस किस्म की अफवाहों पर कान रखना, ना कोई सर ना पैर। और रह गई ये बात कि साहब सख्ती कर रहे हैं, फलां कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, कोई आज कर रहे हैं भाई, आपको कंसेंशन दें हम ना करते, आप पर सख्ती, क्या बात, आपने जुल्म को थोड़ा किया, आप पर सख्ती हो गई, कोई सख्ती नहीं, तौबा करो, तौबा करो, और कभी ऐसा रवाज ना दो अहले सुन्नत। हमारी जिंदगियों में ये नाक में दम रहा तो जो हमारे अकाबिर हमें माहौल देकर गए हैं उसको कायम रखने के लिए और अहले सुन्नत की सफेद चादर पर कोई धब्बा लगाना तो पहले हमारा खून गिरेगा उस पर, बेशक कोई अहले सुन्नत की चिट्टी चादर पर धब्बा नहीं लगेगा ता वक्ते के हमारी लाशों से कोई गुजरेगा। आप जानते नहीं इस बात को, मैं जो बात अर्ज कर रहा हूं आपके सामने, हमारी ड्यूटी क्या है, किस बात पर हम दुनिया में जी रहे हैं, हमारे अकाबिर ने जो ड्यूटी दी है हम उस ड्यूटी पर कायम, और वो ड्यूटी
کوئی نفسانی خواہشات کی پیروی نہیں ہے, وہ اہل سنت و جماعت کے اصول فروع عقائد, اس کی عزت اس کے ناموس کو قائم رکھنا اور اس کے لیے کوشش کرنا, کیونکہ ناموس تو وہ قائم رکھتا ہے, ہمارا کام ہے اپنی نیت کو ظاہر کرنا, عملاً سامنے آنا. ہم آل بیت اطہار کے بارے میں بھی جتنی بھی محبت ہے ہمیں, لیکن ہم وہ بات محبت میں بھی نہیں کہنا چاہتے جس کی اجازت اہل سنت و جماعت کا اصول نہ دیتا ہو. نوٹ کرو یہ بات, صحابہ اکرام کے لیے ہماری جانیں حاضر ہیں, مگر صحابہ اکرام کے لیے ہم وہ بات نہیں کہنا چاہتے اہل سنت کا اصول جس کی اجازت نہ دیتا ہو. یہ ذاتی محبتوں کا بھی مسئلہ نہیں ہے, لوگ سمجھتے ہیں جی محبت ہے تو کچھ بھی کہیں گے, بھئی کہو اپنے دل میں رکھو جو بھی ہے تمہارے پاس, اور جب تبلیغ میں بیٹھے ہو, دعوت کا کام کر رہے ہو, دعوت دین کر رہے ہو, دعوی الی الخیر کا کام کر رہے ہو, تو تم پابند ہو اس بات کے کہ اہل سنت و جماعت کی حدود سے باہر ایک لفظ بھی اگر نکالا تو تمہیں پکڑا جائے گا, تمہاں برسر میدان تمہیں بتایا جائے گا کہ تم یہ خرابی کر رہے ہو. ہم جس مسئلے پر بات کر رہے ہیں, علماء کرام نے آپ کے سامنے بڑی ذمہ داری سے بتا دیا کہ آج تک اس کی اجازت نہیں ہے, نہ کسی نے کہا ہے ایسا, اور لوگوں کو اگر وام ہے نا اس بات کا تو وام نکال لیں اپنا. ہم مطمئن ہیں کیوں کہ جو کچھ اب تک ہو چکا نا اس پر بھی انشاءاللہ ہزاروں لاکھوں لوگ راہ راست پر ہیں. بے شک مجھے پیغامات ان کے آئے, بستیوں کی بستیاں لوگوں کی, ان کا سید اگر سیدہ پاک کی عظمت کے لیے بات نہ ہوتی تو ہمارے لیے اہل سنت میں کچھ نہیں تھا, تاریکی تھی, اب ہمارے لیے راہ روشن ہے. ہم اہل سنت و جماعت ہیں, ہم اہل بیت اطہار کے بارے میں اس تحریک کا اور جو کچھ آپ نے تحریک قرآن و سنت اجماع و قیاس کی روشنی میں دلائل پیش کیے ہیں, ہم اس پر مطمئن ہیں, کوئی مایوسی نہیں ہمیں. صحابہ کرام کے بارے میں مجھے کہنے کی اس لیے ضرورت نہیں ہے کہ آج سوال آتا ہے جی یہ تو صحابہ کو ایسے کہہ رہے ہیں, میں نے کہا کیا کہتے ہو تم, خدا کے بندے تم کدھر تھے, تمہارے تو سروں پر لوگ ننگا ناچ کر رہے تھے, کدھر تھے تم, تب بھی لوگ مجھے کہتے تھے کہ ہم بڑے پریشان ہیں. میں لوگوں کو کہتا تھا پریشان نہ ہو, ہاں آپ کی پریشانی کا مطلب کیا ہے, ہے نا ہم لوگ آپ کے پاس ہیں, پریشانی ضرورت نہیں, صرف آنکھیں کھلی رکھیں, دماغ حاضر رکھیں اور دیکھتے رہیں, درست کا فیصلہ کریں اور اس طرح افواہوں پر نہ جائیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو بصیرت دی ہے, عقل دی ہے, اس سے کام لیں اور یہ پہچانیں کہ کون ہیں جو الحقنا بہم ذریتہم والذین آمنوا واتبعتہم ذریتہم بإیمان. وہ ایمان والے جن کی تعریف پیش کر رہا ہوں, وَتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ اور ان کی اولادیں جو ایمان اور عقائد میں ان کی متبع. یہ دلیل ہے قرآن کی, ہم عقائد میں جوڑ کر آپ کو بتا رہا ہوں اپنے اکابر سے. الحمدللہ یہ اطمینان کی بات ہے کہ وَتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِإِيمَانِ. لوگوں کو سوال ہے کہ عمل کیسے ان کے, ٹھیک ہے,
उस पर दावा नहीं करता, दावा जायज़ नहीं, नहीं करना हमने। लेकिन अकायद में भी जो मुत्तबी है, अल्लाह फरमाता है कि हम क़यामत के दिन भी उन ज़ुर्रियतों को उनके आबा से मिला देंगे जिनका अकीदा अपने आबा से मिलता है। कुरान मुकद्दस से उठाकर निकले, तफासीर जितनी चाहें आप इस पर देख सकते हैं। मेरे पेश नज़र इस वक्त हज़रत काजी सनाउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह की तफसीर मज़हरी शरीफ, उसके अंदर आप देख सकते हैं आयत करीमा के तहत क्या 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 लिख रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये हिस्ट्री है, ये तारीख है हमारी। अभी हमसे क्या हुआ, अभी आप उलझ रहे हैं, जब भी बात होती है उलझते हैं लोग, लेकिन उलझने से कुछ नहीं होता, होगा। ये छोटे छोटे मकासद रखते हैं, इतना बड़ा मकसद नहीं, घबराते हैं, फिर कहते हैं। अभी एक बच्चा मुझे कह रहा है हम आपसे मोहब्बत करते हैं, आप उससे फलां से बात करें, फलां से बात करें, मैं अलग से इंतज़ाम कर देता हूँ, वहाँ बात कर लें। तो मेरे अजीज़ों देखो, जो मेरी जमात को, अहले सुन्नत व जमात को गंदा करता है ना सोशल मीडिया पे आके, इंतशार की बात करता है, और वो अपने गंदे कपड़े भी धोना चाहता है सोशल मीडिया पे बैठ के, ऐसे खबीसों को मैं बताना चाहता हूं कि तुम हो गद्दार अहले सुन्नत व जमात के। तो मैं घर में बेटी बेटे का मसला पेश आए तो सोशल मीडिया पे जाके बयान देती हो, जब तुम्हें अपनी इज्जत का पास है तो तुम्हें आज से लेकर आहदे साहबा तक, आहदे अहले बैत तक सवाद आजम की इज्जत का पास नहीं है, तहकीक का शौक है। तो मैं तो तुम सबको कहता हूं कि आ जाओ समझने के लिए, आओ, जब भी आओगे हम तुम्हें समझाएंगे। सोशल मीडिया क्या लगता है तुम्हारा, अपनी गठड़ियां अपने अंदर रखो, ये गंदे पोतड़े अपने इनको धोना चाहते हो सोशल मीडिया पर बैठकर, और अब कहते हो जी कि बात कर लें, फलां कर लें। अब तुम बात के काबिल हो, तुम गद्दार हो अहले सुन्नत व जमात के, तुम गैरों के हाथ में, ये बातें उनके हाथ उन तक पहुंचाना चाहते हो। तुम्हें पता है मुकालमत उस सदरैन किसने लिखा और किसके बारे में लिखा, दो सदरों की बात। आज तक हजरत अल्लामा गुलाम मीर अली रहमतुल्लाह ताला ने जो लिखा तो फिर वो सारे हवाले दिए ना। तो तुम ये बातें सोशल मीडिया पे ले जाके इतनी बड़ी हमाकत कर रहे हो और कर चुके हो, अब तुम इस काबिल हो कि तुम्हें मुंह लगाया जाए। और जो लोग समझना चाहें उनके लिए बनू हाशिम के दरवाजे कभी भी बंद नहीं होते, बड़े बड़े बादशाहों की सराय बंद हो जाती हैं रात को, बनू हाशिम तो रात को भी जागते रहते, बंद नहीं करते। आओ एक दिन बैठो, दो दिन बैठो, दस दिन बैठो, तुम्हारे दीन सीखने आओगे तो दीन वालों के घर है ना, फिर किस बात का। लेकिन ये नंबर गेम है। अजमौला अली शेर खुदा करम अल्लाह ताला वजहुल करीम से किसी ने कहा कि हजूर मस्जिद के सेन में, कूफा की मस्जिद के सेन में एक आदमी बड़ा चिल्ला चिल्ला के बातें कर रहा है। फरमाया हाँ, वो तुम्हें मुतवज्जे कर रहा है कि मुझे भी तो देखो। क्या बात, अब हर वक्त सोशल मीडिया पे बैठा मैं भी, तो देखो उनको, कोई देखने वाली बात है तो देखो, देखो सुन लो बेचारे, सुन करते तो सुनो। लेकिन इस तरह नहीं होता, अहले सुन्नत व जमात बहुत इज्जत वाले जमात है, अल्हम्दुलिल्लाह औलिया अल्लाह की जमात है, बहुत आसम खुलूक वालों की जमात है, जमात इसकी खूबियां हैं।
بہت خوبیاں ہیں. بڑے بڑے انقلاب آئے ہیں اس پر, بڑے بڑی تحریک بحران آئے ہیں. الحمدللہ یہ وہ ہدایت والی جماعت ہے. ممن خلقنا امتو یہدون بالحق وبہی یعدلون, یہ ہے انصاف کے ساتھ چلنے والی حق پر قائم جماعت جو قیامت تک اللہ تعالیٰ کی جماعت قائم فرمائے. اللہ تکبیر, اللہ اکبر, رسالہ یا رسول اللہ, سنت و جماعت, اللہ اکبر. اور میں تو خادم ہوں, آپ کا خادم. آپ کہتے ہیں, خود کہہ دیتے ہیں جی ہم معترف ہیں, ہم یہ کہتے ہیں معترف ہو تو اب بھی بھائی خونے نہ کر دائیں کسیرا نہ پوچھتائیں. خون تو نہیں کیا میں نے, کسی کو ذبح تو نہیں کیا. جرمم ہمی کے آش کے روئے تو بھائی کوئی جرم نہیں کیا ماں سوائے اس کے کہ حبیب کے چہرہ انور کے عاشق ہیں, ان کی قسمی نسبت کی انسان برداشت نہیں کر سکتے, حالت برداشت نہیں کر سکتے. اور تو نے تو ہمارے جگر پر بیان کیا کہ مصطفیٰ کے جگر کے ٹکڑے پر سوال کر دیا چھوڑے کی کہتے ہیں. اب پھر کہتے ہو جی آداب کیا ہوتے ہیں, فلاں کیا ہوتا ہے, یہ کیا ہوتا ہے, فلاں کا ہوتا ہے. تمہیں محسوس ہوتا ہے, تم کو پتہ نہیں, جانتے نہیں ان بات. ایسا نہیں, کوئی مسلک نہیں ہے یہ, اہل سنت و جماعت میں ایسی کوئی بات نہیں. اور یہ سب لوگ نفس کے مارے ہوئے لوگ ہیں جو نام بری چاہتے تھے, ہمیں پہچان ہو جائے کہ ہم بھی ہیں. میں نے کہا ایسا نہیں, نام بری کو بھی لباس چاہیے. ہاں ایسے نہیں ہوتا. اہل سنت و جماعت میں آپ سے یہی عرض کرنا چاہتا ہوں, کل بھی مخدومہ کائنات سیدہ کائنات کانفرنس ہے کوئنٹری میں, حضرت علامہ محمد نبیل افضل صاحب کے ہاں المدینہ میں بہت بڑا سینٹر ہے الحمدللہ وہ بھی. اور وہاں اس تنظیم کے تحت یہ پہلی کانفرنس منعقد ہو رہی ہے, آپ سب کو دعوت دی جاتی ہے. میں پھر سے آپ سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں, اہل سنت و جماعت کے معتقدات پر ایک بہت بڑی دولت ہے ہمارے پاس. ہمارے پیر حضرت مجدد الف ثانی شیخ احمد سرندی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ فرض نخستی بر و قلا تصحیح عقائد است, بر وفق آرا صاحبہ اہل سنت و جماعت کے فرقہ ناجیان. عقل مندوں پر یہ سب فرائض میں سے اہم فرض ہے کہ وہ اپنے عقائد کی تصحیح کریں اور عقائد ایسے رکھیں جیسے اہل سنت و جماعت کے عقائد, اس پہ قائم رہے. اور اگر العیاذ باللہ در یک مسئلہ اس مزائل ضروریہ اعتقادیہ خلل رفت از دولت نجات اخروی محرومن, بس عمدہ کا تصحیح عقائد اس بر وفق آرا صاحب اہل سنت و جماعت کے فرقہ ناجیہ ان. اصول دین اور ضروریات دین میں اگر ایک مسئلے میں کسی کو خلل آ گیا, شک میں پڑ گیا, تو آخرت میں نجات سے محروم ہو جائے گا. لہذا ضروری ہے کہ اپنے عقیدے کو صحیح رکھیں اور اس پر نظر رکھیں, اور رکھیں بھی اہل سنت و جماعت کے. واہ واہ واہ, سبحان ہمارے پیر ہے,
सुभान शेख है, फरमा रहे हैं। और शेख जब हुक्म देता है ना तो तरीकत में दलील भी नहीं पूछी जाती, और नकमे हो तो हमें ये भी नहीं पता, उस्ताद से दलील पूछी जाती है, शेख से दलील भी नहीं पूछी जाती। अगर किसी को समझ ना हो ना कि ये क्या कहता है तो फिर वो पढ़े कुरान, काल आलम अकुल्लक इन्नक लन तस्तती अमाय सबरा काल इन साल तो कान सही बादहा फला तो साहिबनी कद बलगत मिन लदुन्नी उज़रा। हालांकि आने वाले रसूल है खुदा के, ठीक है रसूल है, लेकिन पढ़ रहे हैं इल्मुल असरार। इल्मुल असरार में सवाल नहीं, क्यों कि इल्मुल असरार असरार में तबीयत मुअल्लिम की शेख की देखी जाती है। वाह, इल्म जाहिर में शरीयत में तालिब इल्म की अजहद रियायत है, इल्मुल असरार में रियायत शेख की है। यहां सवाल का मकाम इबादत का है, वहां सवाल और सवाल के बाद इसरार क्या कह रहे हैं। 16वां पारा, मैंने आपसे कहा था ना कि आप नहीं चल सकेंगे, इन्ना का लन तस्तिया माइया सबरा, सबर नहीं कर पाएंगे। एडे कार उनकी नहीं बात कर रहा, इनकी एडे कार जवाब नहीं आ रहा, जवाब नहीं आ रहा, जवाब आ रहा है तेरे प्यो दे भी कुछ लगने हैं तो जवाब लेने आ जा, बैठ सामने, आप भी तो कुछ लगते हो ना हमारे, तो बुला लिया ना, आपसे बातें कर रहे हैं तो उनसे नहीं करेंगे, करेंगे क्या बात है, शर्म आती है अब हमारे सामने बैठने से। वाह, ओ खुदा के बंदो, ये बातें ऐसे सोशल मीडिया क्या चीज है, ठीक है, ये सोशल मीडिया का भी इलाज किया सिद्धार्थ साहब को, कहा कि चलो यार ये भी अब जरूरत है तो करो, इस पर भी सही बात भी सामने लाओ, क्यों कि दुकानें बना ली लोगों ने, गलत लोगों ने, तो हम ये कहें कि वो गलत सौदा बेचते हैं, गलत बेचते हैं, गलत बेचते हैं, तो बच्चे कहते हैं हमें नहीं, वो ठीक है गलत बेचते हैं, पर मार्केट में जो कुछ होगा लोग वही लेंगे ना, अपना सही भी तो सामने रखो लाकर। तो हमने इन सब नौजवानों से कहा कि ठीक है भी सही ला के रखो सामने, ठीक है। अब लोगों थड़े लगा लिए दुकानों से निकल गए ना बाहर, तो बंदे ने तो जनाब क्या कहते हैं उसको जी, आगे जाके थड़े लगा लिए, तो कहते हैं जी आपके पास सच्चा सौदा है, मैं क्या, हाँ तो उनका तो आपने अंदर सत्वी कोठड़ी में रखा हुआ है, तो खरीदार फिर मुजरम है भाई, बाजार में जो बिक रहा है लोग तो वही लेंगे, तो तंजीमें इसलिए बनाई जा रही है कि मेहरुल मिल्लत और आसन और उलमा और ये आपका अदना गदा घर एक खादिम, ये अगर सच्चाई को छुपा के रखे तंजीम फाल ना हो, अल्लामा नबी रसूल और बरकातावा जैसे अगर फाजिल मैदान में मुफ्ती फजल कयूम साहब अपनी तहकीक का नूर न बिखेरेंगे तो दुनिया को सवाल रहेगा कि जुल्मत ही जुल्मत बिक रही थी, नूर वाला तुमने नूर क्यों नहीं जाहिर किया। अब समझ आई, हमने कोई फितना नहीं किया, हम अपना फर्ज अदा कर रहे हैं, फर्ज अदा कर रहे हैं, दुनिया जान रब नु देनी, फिर नहीं बात समझोगे, अगर मौका गुजर गया फिर क्या करना, फायदा क्या बात का। अल्लाह के बंदो, आराम किसे अच्छा नहीं लगता, सबको अच्छा लगता है, सबको पता है, लेकिन जिनकी ड्यूटी ये हो तो परेशानी वाली बात नहीं है, परेशान हमें होने दो, हमारी ड्यूटी है परेशान होना, ठीक है, इसलिए कि परेशान उसी को होना चाहिए जो हल भी कर सकता है,
जिसकी जिम्मेदारी है और हम जिम्मेदार कोई नहीं हम, लेकिन असातिज़ा ने बना दिया, क्या करें। सुभान अल्लाह। एक मिनट के लिए भी कभी ये नहीं समझा कि जिम्मेदार है, लेकिन उस खानदान के फर्द हैं, क्या करें। अब हमारी को मर्जी थी कि हम सैयद हों, हमसे पूछा ही नहीं गया, कोई च्वाइस नहीं पूछी गई, कोई नहीं गई कि जमना जे किसे पूछा सन नहीं। अब इस पर भी सवाल करते हैं, ये समझाने का अंदाज होता है। इल्मे बयान में एक हिकायत का तरीका है, एक बात मुकालमक है। अब ये जो पलट के पूछता हूँ आपसे कि किसी ने पूछा, तो इसको भी कोई कहे कि ये क्या कर रहा है, तो मैं कह इल्मे बयान जब सबक पढ़ा रहे थे मौलवी, उस वक्त तुम बाढ़ जाओ कह रहे थे। इल्मे बयान कहते किसको है, मानी बयान उबदी क्या है, इसको मुकालमे की शक्ल देते। आप सवाल करते जी यू क्यों कर रहे हैं, तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, इस खानदान में पैदा हो तो जिम्मेदार हो जाता है ना, ये सादात है। सैयद गुलजार हुसैन शाह साहब बैठे हैं, सैयद सज्जाद हुसैन शाह साहब बैठे हैं, हजरत सैयद सादात है, सैयद कमाल हैदर शाह साहब बैठे, तकलीफ में है लेकिन फिर भी सैयद आया। फिर सैयद अब्बास अली शाह बुखारी बैठे तशरीफ फरमाए, क्यों, इसलिए कि सादात है। और कोई पूछे जाए जी आप, आपको कुछ जिम्मेदारी, आपकी जिम्मेदारी है, मैंने कहा नहीं, सादात की कुछ बनी बने जिम्मेदारी तो इन्हीं की बनेगी, आपकी होगी, आप कौन है। तो बात नहीं करता ये, लेकिन इशारा देता रहता हूं। पहले भी मुझसे लोग पूछते हैं कि आपकी जिम्मेदारी है, मैंने कहा आहिदना इला इब्राहिम व इस्माइल अन तहिरा बैती लित्वाइफीन वल आकिफीन वल रुकअ सुजूद। अल्लाह क्या बात है, क्या बात, क्या बात, आहिदना क्या है ये बताओ। वाह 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 के नीचे। और फिर वो खत्म भी नहीं होने दिए, क्यों, तो अभी जो हमें हुक्म है कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्म बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। तो आपको समझ आती है कि अगर इस सिलसिले को खत्म करना मंशा होती तो कयामत तक के लिए इबादतों में इस तरह जोड़ा जाता, कमा की क्या जरूरत थी, इस तशबीह की कोई जरूरत है, बदरूद कैसा हो, नहीं समझ आती आपको, बदरूद को भी बताना है कि कैसा दरूद हो, रहमत हो, कैसी हो, कमा, कोई नहीं समझ आती, वो दरूद कैसा हो ये कैसे बताना है, वह कैसा हो, ए जो भेजेगा रहमत भेजेगा उसे पता है ना कैसी हो, तो ये क्यों सिखाया कि आले मोहम्मद पर दरूद हो कैसा, जैसे आले इब्राहिम पर है, मोहम्मद रसूलल्लाह पर हो कैसा, जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर है, तो जोर दिया ना, तो ना आले इब्राहिम की लड़ी टूटी, ना आले मोहम्मद की टूटी, फरमाया सबकी टूटेंगे, पर मेरे जद की लड़ी और मेरी लड़ी कयामत के दिन भी इसी तरह। कोई खिताबत नहीं, ये हदीस पाक है। कुल सबरिम व नसबिम मुनकतुइन यौम अल कियामा इल्ला सबरी व नसबी। जंजीर खान अब दुरूद शरीफ के लिए भी कमा की जरूरत है। अल्लाह अकबर। हालांकि उलमा फरमाते हैं इन पर दुरूद बड़ा है या उन पर दुरूद बड़ा है, फरमाया एक जैसे ही है, क्यों, कि मुशब्बा में एक दर्जा मुशब्बा से फौकियत होती है, पर यह मुशब्बा में ही बाप है, मुशब्बा बेटा है, तो यहां गैरियत है ही नहीं,
गौर फरमाए अहले इब्राहिम वाला हजरत इब्राहिम वाला ये हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह है या फजीलत की बात क्या फरमाया बात वो नहीं हो रही ये बताया जा रहा है कि मकसूद ये है आदम नूह खलील से तुख्मे करम में सारी करामत सबर की है होते कहा खलीलो बिना काबा बिना लालाक वाले साहिबी सब तेरे घर की है लालाक वाले साहिबी सब तेरे घर की है लालाक वाले साहिबी सब तेरे घर की है अब समझ आई यहां वो बात ही नहीं क्यों फरमाया उम्मुल बशर उदरूस इन्हीं के पसर की है फिक्र अल्लाह का नाम लेते हो समझ इतनी भी नहीं तुम्हें अल्लाह अकबर आला हज़रत फरमाते जाहिर में मेरे फूल हकीकत में मेरी नख़ल वस्से शाह में ये सदा वल बशर की है आदम अलैहिस्सलाम बशरियत के बाप हैं लेकिन वो भी कहते हैं कि दुनिया तो तेरा जमाल देखकर तुझे मेरा बेटा कहती है मैं जानता हूं कि मेरा बीज भी तू है कि हबीब तू न होता तो मैं कब होता तो अल्लाह के बंदो जब असल में नस्ल में आबा में औलाद में यही असल है तो उसको पहचानने से तुम्हारी आंखें चुंदी आ गई कि जिसको उस असलुल उसूल इल्लतुल इलम वल हकीकतुल हकाइक ने किसी अपना जिक्र का तुफ है तेरे दिमाग पर और तेरे पढ़ने पढ़ाने पर किसको तुम पहचान नहीं पाए कि जिनके लिए सारी असल बात की गई जिनके लिए कयामत तक फरा बात की गई तो कोई रिश्ता दूर का हो कोई बईद हो अबाद हो या अबादुल अबाद हो तो बात हो ये तो बिला फसल बगैर किसी वास्ते बराह रास्त हुजूर फरमाते बदा तुम मिन्नी कहां तुम्हारी सुई अटक गई भाई अदब का ही से आसमान आसमान नफस को इनका नहीं आया चुराई दे पा यदि नहीं जा इनके लिए तो किसी मुबाह काम में भी इमाम नबवी फरमाते हैं ना जो काम जायज भी हो इनके लिए अदियत का सबब हो जायज नहीं रहता अहादी से मुबारक उठा के देखो इसलिए दोस्तों कि मकाम ऐसा नहीं और हम आपको कभी भी इस तकलीफ में मुबतला ना करते या कोशिश इस बारे में कि आप हजरात का टाइम इतना लिया जाता आपको सफ़र कराया जाता और इतने अहतमाम होते और हम तो हज़रत साहब क़िबला और मैं दीगर सादात किराम भी सब उलमा किराम भी कोई भी पीछे नहीं अल्हम्दुलिल्लाह अवाम भी सब आशिकाने मुस्तफ़ा बिल्कुल मौजूद हैं जाग रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह और ये तसल्ली हम दे रहे हैं आशिकान मुस्तफ़ा को कि आप अपनी पोजीशन क्लियर रखें दूसरों की फिक्र आप ना करें दूसरों की फिक्र कर रहे हैं लोग इंशाल्लाह पैगाम पहुंच रहा है आप भी पहुंचाएंगे आगे पहुंचाएंगे हमें ज़रूरत है सब दोस्तों की कि वो इसमें अपना अपना किरदार अदा करें जो अल्लाह ने आपको बसीरत दी है बसारत दी है जो हुनर दिया है उसके साथ आप काम करेंगे लेकिन परेशानी से नहीं दिल जमी से बेशक दिल जमी से बिल्कुल
پوری استقامت سے آپ کام کریں اور جتنا وقت کسی عاشق نے پوچھا تھا نا میں کتنا وقت چوتھائی دن کا میں اظہار عشق کروں پھر میں اور بھی بڑھا لوں تو آپ بھی حساب کر لیا کر کہ کتنا عشق ہے اس خاندان سے ان کی ذات پاک سے ان کے آثار سے ان کے تبرکات سے ان کے مشاہد سے ان کے ارے جب ہم لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ بادشاہ نے وہ قدو شریف نظام الملک کے بیٹے نے قدو شریف بازار میں اس طرح گھما رہا تھا ہاتھ سے اس کے جڑ پکڑ کے نا گھما رہا تھا امام قاضی یوسف سے پوچھا گیا فرمایا یہ سبزی حضور کو پسند ہے لڑکے تمہیں پتا ہے ان کا پتا ہے میں پھر بھی کر رہا تھا اس کو کوڑے مارے وزیر اعظم کا بیٹا تھا وہ کوڑے مارو اسے تو قدو شریف کو اگر کوئی گما دے تو کوڑے لگتے ہیں میں نے بھی یہ لگایا میرے ایک اللہ یہ مجھے دیا بڑا ویسے بھی نسبت ایک جو ہے وہ تو آپ جانتے ہو ویسے بھی یہ قیمتی ہے تو میں نے بھی لگایا یہاں آپ نے بھی لگایا یہ دیکھیں یہ بھی ہے نا اب بتائیں وہ جو اصل نالین شریف ہے قدمین شریفین میں جو پہنی آپ نے جی وہ تو نہیں ہے نا یہ اس سے کچھ مناسبت ہے کہ کم از کم ڈیزائن وہ ہے ٹھیک ہے کسی اور چیز کا تو کس عقیدے سے ہم یہ لگائے پھرتے ہیں اس کا مطلب یہ نکلا کہ ہم ایسی چیزوں سے محبت کرتے ہیں اور جو اصلی ہو سند موجود ہو آج تک کوئی سوال کرتا ہے کہ نہیں اس حدیث پر کلام ہے جی یہ ایسی جرا ہے یہ فلاں نہیں تو میں پوچھتا ہوں کہ پھر میری رسم ہی کرنی ہے بھائی یہاں نشان لگائے رکھو یہاں لگائے رکھو یہاں جناب یہاں لگا لو اور یہاں جناب کمرے میں لگا لو او خدا کے بندے نالین شریف کوئی جز ہے حضور کے وجود کا نہ وہ تو پہنتے ہیں آپ جز نہیں اور ان کے لیے یہ تو جز ہے کوئی شخص نہیں میں خدا کی قسم کہتا رہتا ہوں کہ احتیاط نہیں رہتی جب بھی کبھی میں وضو کے لیے جاؤں یہ بھی اتارنا پڑتا ہے یہ بھی اتارنا پڑتا ہے تو کئی دفعہ میں کہتا ہوں جو لگاتے ہیں یا بنا کر دیتے ہیں ان کو بھی کہتا ہوں کہ یار یہ ایسا نہ ہو کہ بے ادبی ہو جائے اللہ اکبر اللہ کوئی نہیں سمجھ آیا بات ہو گئی ان چیزوں کو ہم ادب کریں اور کہاں سوچیں گی ایسے ہو سکتا ہے فلاں نے کہہ سکتے وہ کہہ دیا یہ ہمارا عقیدہ میں نے کہا ہوگا عقیدہ تمہارا ہوگا اہل سنت کو کیوں کہہ رہے تمہارا ہوگا تمہارا ہوگا تو رکھو اپنا اہل سنت کو کیوں کہتے ہو اہل سنت کا تو طریقہ یہ ہے کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ اور تو اہل نور کے رسم کرانا نور کا تو یہ جتنے گھرانے ہیں نا یہ تو واسطے سے ہیں نا اور سارا بطور واسطے سے نہیں بلا واسطہ والا سلسلہ قابل خیر الانبیاء خیر الانبیاء کے جگر کا ٹکڑا تو ان کن کن کاموں کے لیے رکھ لیا ہے تم نے اعلیٰ حضرت کو بھی ٹھیک ہے آپ خود احساس کرو ان باتوں پر دھیان کرو بہت سے ایسی باتیں ہیں لیکن حضرت صاحب مجھے تقریر شروع کی تو فرمایا کہ ٹائم ابھی میں سچی بات ہے کہ جو مضمون بیان کرنا تھا وہ تو شروع بھی نہیں کر پایا لیکن میں آپ سے یہ عرض کرتا ہوں پھر عرض کرتا ہوں
कि जितने भी उलमाए किराम हैं अल्लाह ताला इनके इलम में बरकत दे, इनको कसरत अता फरमाए, मरे इनको अल्लाह पाक दीन दुनिया की इज्जतों से नवाजे। ये जब भी बोल रहे हैं देखो वक़्त पर, वक़्त पर काफ़ी है कतरा आब खुश हंगाम का। वक़्त पर जिसने एक जुमला भी कहा ना उसकी वो कदर वाले हैं, वो जानते हैं कदर, वो खुद मोहसिनीन है ना, तो किसी की बोल जाया नहीं करते वो वक़्त पर। आज लोग रिजर्व हुए बैठे हैं कि समझदार हैं जी, गालें पड़ती हैं जी, फलाम पड़ता है। मैं कहा जब हकीकत में भी पड़ेंगी तो हमारा तो सारा यही होगा। आप शायद ये समझ रहे हैं कि आफियत में बैठे हैं तो बैठो। एक मौली साहब मुझे कह गया ऐसी बातों में मैं नहीं बोलता, मैं इनके जैसी में बोलते हैं वो भी हमें अंदाजा है। हम जानते हैं करगस का जहां और है, शाही का जहां और। ठीक है, आपने जुबान जिसके लिए रखी होगी तो वहीं चलाना। अल्लाह ताला आपको बरकतें दे। सैयदा पाक का सदका हम अहले सुन्नत व जमात हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और सहाबा किराम अले मुरिदवान आले बैत अतहार सब अकायद हैं। सिर्फ एक बात नहीं कह रहे, सब अकायद। ठीक है, बाकी फरूई बातें भी होती हैं, लेकिन फरूई बातों में हम इंशाल्लाह उसमें मैं पहले भी आज बात नहीं कर रहा। आप टीवी पर 450 प्रोग्राम है हमारा, आपने देखा कि अगर फरूई किसी बात के अंदर अकाबिर के इख्तलाफ की बात आई तो हमने सबको डिफेंड किया। ये कभी नहीं कहा कि हम फलां के मुतबे हैं। आता कि मुझे एक बुज़ुर्ग कहने लगे कि आप तो ऐसे मशरब से हो कि जिसमें ये काम नहीं है समाज शरीफ का या इस तरह, तो आप ऐसी बात न। मैंने कहा वो जो समाज शरीफ जो करने वाले हैं वो अहले सुन्नत खारिज हैं का नहीं, तो मैंने कहा मैं अहले सुन्नत का नुमाइंदा हूँ ना, मैं मशरब का नुमाइंदा बना बन के बैठा हूँ, नहीं अहले सुन्नत का हूँ। तो इन बातों को मैं तो आज नया नहीं कर रहा, शुरू से कहता हूँ, लेकिन लोगों को लगता है या अफवाह करते हैं कि आज कुछ कर रहे हैं। नहीं, ऐसे नहीं है। हम अहले सुन्नत व जमात के मौक़िफ़ पर आपसे ये दरख्वास्त करते हैं कि जितना भी मुमकिन हो सके आपसे वक़्त भी दें, और आप अल्लाह ने आपको बसीरत दी है, बसारत दी है, अक्ल व शऊर दिया है, सलाहियत दी है, तो उसको काम में लाएं, काम में लाएं। और जैसे ये अकाबिर, मैं कहता हूँ कि इन्होंने अल्लाह के फजल करम से ये तंजीम कायम करके और तंजीम में शामिल होकर हज़रत मुफ्ती साहब को, अल्लामा बरकात अहमद साहब को, सादात किराम को मैं खराज तहसीन इस बात पर पेश करता हूँ कि अल्लाह की इन पर ख़ास मेहरबानी हुई कि इन्होंने बरवक्त ये फ़ैसला किया कि हमें अहले सुन्नत व जमात को हर किस्म के फितने और परेशानी से बचाना है। और ये असहाबे इल्म दानिश फिक्र रखते हैं, तो अहले सुन्नत की तहरीक को अल्लाह ताला इसमें भी उरूज अता फरमाएगा। शर ये उनके लिए होगी जो शक में मुबतला होंगे, और जो पक्के सच्चे और सच्चे अकीदे वाले हैं उनके लिए इंशाल्लाह खैर ही खैर, क्योंकि वो शक में मुबतला नहीं, वो शक में मुबतला नहीं है, उनके लिए खैर ही खैर। और मैंने अर्ज़ किया था कि हम जो भी आप में से अहले बैत अतहार को करीब अपने जानता है ना, अगर आप अपने अंदर अपनी रूह में नहीं महसूस करते ना कि मेरा कोई ताल्लुक है अहले बैत अतहार से, तो हमारे कहने से होगा नहीं। ये बात सिर्फ कानों की नहीं है, तो अंदर की बात है, या है या नहीं है। जिसके अंदर है उसको तो सिर्फ तवज्जो दिलाने की थोड़े से जरूरत है, वरना वो बात उसके अंदर मौजूद है, वो उसी वक्त जाग जाती है। बेशक हमारे एक बुजुर्ग थे, वो दुआ करते थे कि
किताबों में मैंने देखा वो दुआ करते थे कि मेरी उम्र हो जाए 120 साल, 120 साल उम्र हो जाए, तो अरबी में दुआ करते थे। तो अल्लाह अल्लाह जाल उमरी, या अल्लाह मेरी उम्र को कर दे, मियातम वशरीना सनातन। तो एक खादिम ने पूछा कि ये सनातन क्यों है, क्योंकि मियाँ भी है इशरीन भी है। तो अगर मियाँ का मामूल हो तो इसको सनातन होना चाहिए, इशरीन का हो तो सनातन होना चाहिए। लेकिन ताकत में तो मियाँ तकड़ा है, क्योंकि 5 इशरीन होते हैं एक मियाँ के अंदर। तो मामूल बनाया इशरीन का। अल्लाह अकबर, फरमाया बात करीब की है, बात कुर्ब की है। दूर बैठा अगर ये दावा भी करे कि मैं बड़ा बड़ा, उन्हें कहा तुम बड़े भी होगे तो वो हमारा औला भी है, मौला भी है। जिसका ये जिगर है तुम बड़े भी हो तो हम करीब के आमिल के साथ मामूल बनते हैं, जो दिल में बसते हैं करीब है हम उनका असर लेते हैं। और उनसे बड़ा तो है ही कोई नहीं, ठीक है, लेकिन कभी कोई बन के भी आ जाए ना, कहा शहीदों को क्या पता जी, ये तरकीब जानते हैं ये फलाना। तो मैंने कहा तरकीबों से क्या होता है, करीब से होता है। मियाँ इशरीन से तकड़ा भी हो तो कुर्ब की वजह से आमिल वो है। तो सुनिया औला की औलाद औला है ना, और औला हमारा कितना औला है, औला बेशक मिन अनफुसिहिम, जान कितनी करीब है आपका, उससे भी वो ज्यादा करीब है। अब आपको समझ आई, लोग फिर तकाबुल करना शुरू हो जाता है। तकाबुल की जरूरत नहीं है, वो जो औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम है ना, हस्ती पाक, ये उनके जिगर के टुकड़े हैं। अली मिन्नी व अना मिन्हु, हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैनिन है। अब लोगों को पढ़ना आता है, मैं किसी को निशाना नहीं बनाना चाहता, पाक महफल है, लेकिन मैं उनसे कहता हूँ कि जामे तिरमिज़ी पढ़ लो, ये पढ़ो हदीसें, तो अज्ज़ा हैं औला के। तो जो औला के अज्ज़ा हैं वो औला ही होंगे ना, मैं करीब की बात कर रहा हूँ। तो करीब है, जो करीब है उसी का असर आता है हर एक को, हमें भी आता है, करीब है। बाकी अल्लाह के फजल व करम से अहले सुन्नत व जमात से हमें कोई गिला नहीं, अहले सुन्नत सुन भी रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अमल भी कर रहे हैं, हम एक एक सुन्नी के दरवाजे पर भी जाने को तैयार हैं। ठीक है, क्लियर रहो। और मेरे गौस पाक जैसे फरमा रहे हैं, एक दोस्त बैठे हैं यहाँ, एक रोज़ मुझे कहने लगे ये जो कसीदा गौसिया आपने दिया है इस पर तो पहला शेर शराब का आता है। मैंने कहा हाँ, शराब से बड़ा गहरा ताल्लुक है हमारा, लेकिन लोगों को पता नहीं। सकान الحب کا ساتھ الوصال وقلت لخمرتي نحوي تعالي نحوي تعالي نحوي تعالي نحوي تعالي نحوي تعالي مريدي وتت واستعوا غن وفعل ما تشاء فالاسم عالي। तुम्हें पता नहीं, तुम्हें पता नहीं, तुम्हें क्या पता,
तो जिस बात का पता ना हो चुप चंगी, दखल ना दो इस बात पर। कहते हैं जी ये तो बड़े खुश रहते हैं। मैंने कहा खुश रहते हैं ना, अभी थोड़ी बहुत सुननी पड़ती है तुम्हें, तो नहीं ना खुश रहते हो। मुझे पता है नहीं खुश खुश नहीं हो क्यों। शुरू से सादात को आदत है इस बात की, हौसला रब ने दिया है उनको, तो अपने मिलाद के खिलाफ बात सुन के भी तामुल में रहते हैं। और किसी को ना समझ आए ना कि ये क्या है, तो तखल्लकू बे अखलाकिल्लाह को समझे। हम तो कर भी कुछ नहीं सकते, वो तो सब कुछ कर सकता है ना। तो अरबों की तादाद में जब मुशरिक सामने मूर्तियां रख के पूछते हैं, तो वो चाहे तो दूसरा सांस भी ना आने दे, वो किसी को मारता है। कोई नहीं समझ आई तो फकीर होने नु तुसा बखेड़ा समझे। अगर एक गाली भी बर्दाश्त ना होती हो तो किस मुंह से खुद को आशिक सजवाता है, कहलाता है किस मुंह से। समझो इस बात को कि वो तो मार भी सकता है ना, चाहे तो एक एक अमर से सारी कायनात के कुफार को मार डाले, पैदा ही ना होने दे। तो हर दिन में कितने वक्त घंटा बजता है, तो बजने देता है ना, वो सा करता है। मूर्तियों को लोग पूछते हैं तो उस पर उनकी कब्ज कर लेता है जान, कर सकता है कि नहीं, कर सकता है ना, करता है नहीं। तो फिर फकीरों से क्यों कहते हो कि बड़ी हेठी हो रही, बड़ी बिजती हो रही। वाह, इंज नहीं होना चाहिए। तो आप तो हौसले अपने भी पस्त करते हो, फुकरा के भी करते हो। वाह, आप ये देखो कि भाई जो इस राह के राही हैं, आशिक सदाना ते डर फतवे का पालना, ये शौक ना रखो। अगर मोहब्बत रखते हो तो फिर मैदान में रहो, और जिना दुखा ते दिल बर राजी, सुख ना तो वारे, दुख कबूल मोहम्मद बख्शा राजी रहन प्यारे। ये हमारे लिए इससे ज़्यादा और कोई सादत नहीं। और भी आपसे बातें करता, लेकिन अज़ीज़ साहब ने मुझे फरमाया, लेकिन मेरे ख्याल में कोई घंटा सवा घंटा फिर भी या इतना हो गई ये बात। कल भी इंशाल्लाह हाजिर होंगे और मुसलसल ये प्रोग्राम इंशाल्लाह होते रहेंगे। और मैं आपसे यही दरख्वास्त करूंगा कि ये तंजीम बनी है इंशाल्लाह, ये इल्मी लिहाज से भी, और हम सिर्फ अफराद को नहीं, नज़रिए को बुनियादी तौर पर हमारा टारगेट अफराद नहीं है, नज़रिया। हमारे पास सादात किराम बड़े माशाल्लाह जज्बे वाले हैं, मैं उनके अलग अलग ग्रुप्स हैं, मैं उनको देखता हूँ, तो वो कभी कहते हैं कि हमें सबको बैठना चाहिए, ऐसा करना चाहिए, इसका सदेबाब करना चाहिए, फलां मैन का। प्यारे हो, हिस्ट्री पे निगाह करो, ऐसे नहीं होगा। वो जो बात आप करते हो हम वो नहीं है, हमें वो नहीं, हमें बाबुल इल्म की औलाद हो, दलील से सैयद साबरीन की औलाद हो, सबर से सईदा निरा इंज कहना वा, वो चीना इंज छिड़ींदा यार, वो चीना इंज छिड़ींदा यार। गौर करो, इसलिए ऐसे पैगामात भी एक दूसरे को मत करो, जरूरत नहीं। इंशाल्लाह ये तुम्हें तलख लगता है, कौड़ा मुंह मुसब्बर करदा। मियां मोहम्मद साहब फरमाते ना, पर जे सगो लग जाए तो पीड़ा सारियां काट देंदे। इंशाल्लाह उम्मत की तकालीफ दूर हो जाएंगी, ये फितना अपनी मौत मरेगा और दुनिया पे अलम लहराएगा। उसी खुसरवा अर्श पे उड़ता है फुलेरा तेरा, और मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आधा तेरे, न मिटा है न मिटेगा कभी चर्चा तेरा।
हौसले से, सब्र से और तहम्मुल से इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह ताला जल्ला शानहु व इस्महु उनकी अजमतों अजमत वालों की अजमत का सदका इस तंजीम को कामयाबियाँ अता फरमाए। बहुत खूबसूरत तंजीम है, बस आपसे यही दरख्वास्त है कि सुने भी और शौक से इस रस्ते में जो वक़्त लगे वो खुश दिली से लगाएं और सुने। उलमा को अल्लाह ताला और हिम्मतें अता फरमाए, शर सदर फरमाए, अल्लाह के फजल करम से सादात किराम को, आप सब आशिकान मुस्तफ़ा को, सबको, आप सब का किरदार है अल्लाह ताला सलामत रखे। नमाज पढ़नी है, वाखिरु दावा यानी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।